नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल राइड विद नर्डिया में। दोस्तों, आज हम एक बार फिर से लेके आए हैं एथर की 450X और इसकी नई वीडियो। और आज हमारी इस गाड़ी में एक प्रॉब्लम हो गई है छोटी सी, और उस प्रॉब्लम का हम सॉल्यूशन करवाएंगे और आपको भी बताएंगे कि अगर आपकी गाड़ी में वो प्रॉब्लम आती है तो आप उसकी सॉल्यूशन कैसे करवा सकते हो। तो चलते हैं सीधा गाड़ी पे। तो ये है हमारी गाड़ी, और आज इसके जो पीछे का टायर है इसके बेरिंग में प्रॉब्लम आ रही है और चलते हुए बहुत ही आवाज़ कर रहे हैं दोस्तों, और उसकी वजह से बेरिंग ख़राब हो गए हैं इसके। और उन बेरिंग को ही अब हम रिप्लेस करवाने जाएंगे। तो बने रहें हमारे साथ, आपको बताएंगे इसमें कौन से बेरिंग डलते हैं, कौन से नंबर के बेरिंग डलते हैं, कितने बेरिंग डलते हैं। तो चलते हैं सीधा। देख सकते हो दोस्तों बेरिंग की कंडीशन। यहाँ पर तीनों बेरिंग निकाल दिए हैं और ये देख सकते हो आप तीनों बेरिंग की कंडीशन। और अब इनमें नए बेरिंग डलेंगे। ये इसके अंदर की कंडीशन आप देखिए किस तरह से इसकी हालत हो रखी थी। ये देखिए दोस्तों ये है नया वाला बेरिंग, आप देख सकते हो। और इसमें नंबर आपको दिखा दूँ मैं, ये देख सकते हो यहाँ पर 6204। और ये है पुराना वाला बेरिंग, ये है दोस्तों पुराना वाला बेरिंग। और इस पे भी नंबर आपको दिखा दूँ 6204। तो पीछे के जो टायर है इसमें 6204 के बेरिंग डलेंगे। ये देखो पुराना वाला बेरिंग की कंडीशन, आप ये देखो क्या कंडीशन हो रखी है इसकी। और यहाँ पे भी देख सकते हो अंदर का हाल कुछ इस तरह का है दोस्तों। तो अभी अंदर से भी इसको पूरा साफ करवाएंगे और उसके बाद में एक बेरिंग तो हमारा पूरा ख़राब हो चुका था, और एक ये दूसरा बेरिंग है, ये भी इसकी भी थोड़ी सी कंडीशन ख़राब है। ये तीसरा बेरिंग तो ठीक है, लेकिन हम तीनों ही नए लाए हैं और तीनों मैं NBC के लेके आया हूँ दोस्तों। तो ये तीनों नए बेरिंग इसमें डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों पुराना वाला जो बेरिंग था उसकी हालत आप देख सकते हो किस तरह से टूट चुका था पूरा, और इसके अंदर की जो गोलियां थी वो भी पूरी तरह ख़राब हो चुकी थी, ये देख सकते हो। तो इसकी वजह से हमारी गाड़ी बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही थी। तो अब इसको हम चेंज करवा देंगे, यही मेन रीज़न था, सबसे ज़्यादा तो यही गड़बड़ कर रहा था। तो यहाँ पे अंदर की सफाई की जा रही है।
इस साइड दोस्तों 2 बेरिंग डलते हैं, एक साथ डलेंगे और अभी आपको डाल के भी दिखाएंगे। बेरिंग को अच्छे से फिट कर दिया है। अब उसके ऊपर की कैप भी लगा दी गई है। दोस्तों फिटिंग यहाँ पर हो चुकी है। अब यहाँ पर टाइट किया जा रहा है टायर को, आप देख सकते हो। और अब हम इसको चला के देखेंगे, फिर आपको बताएंगे कि इसमें जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हुई नहीं हुई है। तो बने रहें हमारे साथ। दोस्तों तीनों बेरिंग नए डलने के बाद अब हमारी गाड़ी एकदम स्मूथ हो गई है और अच्छे से चल रही है। तो आपको ये हमारी आज की
वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें दोस्तों। और ऐसी ही कोई और नई जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और आपको इस गाड़ी के बारे में अगर और कुछ जानना हो तो कमेंट ज़रूर करें दोस्तों। धन्यवाद।